नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पल्लवी त्रिपाठी और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। कफ सिरप से मध्य प्रदेश और राजस्थान में जब बच्चे दम तोड़ने लगे तो आखिरकार जांच शुरू हुई। 26 पन्नों की वो रिपोर्ट जिसने किलर कफ सिरप की सारी पोल खोल दी। रिपोर्ट में क्या कुछ निकला, वो सब कुछ आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। इस कफ सिरप का प्रोडक्शन कर रही थी श्रीसिन फार्मास्यूटिकल की फैक्ट्री, जिस पर तमिलनाडु सरकार ने 26 पन्नों की एक रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी कफ सिरप के प्रोडक्शन में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 350 नियमों का उल्लंघन कर रही थी। रिपोर्ट के अनुसार तमिलनाडु की श्रीसिन फार्मास्यूटिकल कंपनी में कफ सिरप के उत्पादन में 39 क्रिटिकल और 325 मेजर खामियां पाई गई। सिरप में 48.6% डाई एथिलीन ग्लाइकॉल (DEG) पाया गया, जो किडनी फेलियर का कारण बनता है। कंपनी ने अवैध तरीके से 50 किलो प्रोपिलीन ग्लाइकॉल खरीदा। सिरप में डाइथीलीन ग्लाइकॉल (DEG) के अंश भी पाए गए, जो काफी जहरीला होता है और इसका इस्तेमाल ब्रेक फ्लूइड, पेंट और प्लास्टिक में होता है। कंपनी ने लिक्विड फार्मूलेशन ट्रांसफर के लिए प्लास्टिक पाइप्स का इस्तेमाल किया। फिल्ट्रेशन सिस्टम नदारद था। यही नहीं, कच्चे माल को बिना परीक्षण और विक्रेता की अनुमति के बिना जारी किया गया था। सैंपलिंग खुले वातावरण में की गई। कीटों और चूहों को रोकने के लिए कोई बंदोबस्त नहीं था। फ्लाई कैचर्स और एयर कर्टेन्स भी मौजूद नहीं थे। कंपनी में स्किल्ड मैन पावर तक नहीं था और एनालिटिकल टेस्ट मेथड्स या सफाई प्रक्रियाओं का वैलिडेशन कभी नहीं किया गया था। इस जांच के बाद तमिलनाडु सरकार ने 1 अक्टूबर से पूरे राज्य में कफ सिरप की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है और बाजार से सारा स्टॉक हटाने का आदेश दिया है। ये रिपोर्ट बताती है कि अगर प्रोडक्शन के दौरान बुनियादी दवा सुरक्षा मानदंडों का भी पालन किया गया होता तो कई मासूमों की जान बच सकती थी। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ 18।